आज के कविता का शीर्षक है व्याल विजय, जिसके रचयिता रामधारी सिंह दिनकर हैं। झूमे झड़ चरण के नीचे मैं उमंग में गाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। यह बांसुरी बजी माया के मुकुलित आकुंचन में, यह बांसुरी बजी अविनाशी के संदेह गहन में, अस्तित्वों के अनस्तित्व में, महाशांति के तल में। यह बांसुरी बजी शून्यासन की समाधि निश्चल में। कंपहीन तेरे समुद्र में जीवन लहर उठाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। अक्षयवट पर बजी बांसुरी गगन मगन लहराया, दल पर विधि को लिए जल्दी में नाभि कमल उग आया। जन्मी नव चेतना सिहरने लगे तत्व चल दल से, स्वर का ले अवलंब भूमि निकली प्लावन की जल से। अपने आर्द्र वसन की वसुधा को फिर याद दिलाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। फूली सृष्टि नाद बंधन पर अब तक फूल रही है, बंसी के स्वर के धागे में धरती झूल रही है। आदि छोर पर जो स्वर फूका दौड़ा अंत तलक है, तार तार में गूंज गीत की कण कण बीच झलक है। आलापों पर उठा जगत को भर भर पेग झुलाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। जगमग ओस बिंदु गूंथ जाते सांसों के तारों में, गीत बदल जाते अनजाने मोती के हारों में। जब जब उठता नाद मेघ मंडलाकार घिरते हैं, आसपास वंशी के गीले इंद्रधनुष तिरते हैं। बांधू मेघ कहाँ सुरधनु पर, सुरधनु कहाँ सजाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। उड़े नाद के जोकन ऊपर वे बन गए सितारे, नीचे जो रह गए कहीं फूल कहीं अंगारे। भीगे अधर कभी वंशी के शीतल गंगा जल से, कभी प्राण तक झुलस उठे हैं इसके हलाहल से। शीतलता पीकर प्रदाह से कैसे हृदय चुराऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। इस वंशी के मधुर तन पर माया डोल चुकी है, पटावरण कर दूर भेद अंतर का खोल चुकी है। झूम चुकी है प्रकृति चांदनी में मादक गानों पर, नचा चुका है महानर्तकी को इसकी तानों पर। विश्ववर्षी पर अमृत वर्षिनी का जादू अजमाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। यह बांसुरी बजी मधु के सोते फूटे मधुवन में, यह बांसुरी बजी हरियाली दौड़ गई कानन में। यह बांसुरी बजी प्रत्यागत हुए विहंग गगन से, यह बांसुरी बजी सरका विधु चरने लगा गगन से। अमृत सरोवर में धो धो तेरा भी जहर बहाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। यह बांसुरी बजी पनघट पर कालिंदी के तट में, यह बांसुरी बजी मुर्दों के आसन पर मरघट में। बजी निशा के बीच आलूलायित केसों के तम में, बजी सूर्य के साथ यही बांसुरी रक्त कर दम में। कालिया दह में मिले हुए विष को पीयूष बनाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। फूक फूक विष लपट उगल जितना हो जहर हृदय में, वंशी यह निर्गड़ल बजेगी सदा शांति के लय में। पहचाने किस तरह भला तू निज विष का मत वाला, मैं हूँ सांपों की पीठों पर कुसुम लादने वाला। विष दह से चल निकल फूल से तेरा अंग सजाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। ओ शंका के व्याल देख मत मेरे श्याम वदन को, चक्षु श्रवा श्रवण कर वंशी के भीतर के स्वर को। जिसने दिया तुझको विष उसने मुझको गान दिया है, ईर्ष्या तुझे उसी ने मुझको भी अभिमान दिया है। इस आशीष के लिए भाग्य पर क्यों न अधिक इतराऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। विषधारी मत डोल की मेरा आसन बहुत कड़ा है, कृष्ण आज लौकता में भी सांपों से बहुत बड़ा है। आया हूँ बांसुरी बिच उद्धार लिए जनगण का, फन पर तेरे खड़ा हूँ भार लिए त्रिभुवन का। बढ़ा बढ़ा नासिका रंध्र में मुक्ति सूत्र पहनाऊं, तान तान फन व्याल की तुझ पर मैं बांसुरी बजाऊं। इसका भावार्थ कुछ इस प्रकार से है। कवि ने विषाक्त युग को शेषनाग की संज्ञा देकर कृष्ण की तरह उसे ललकारते हुए कहा है कि तुम अपने भयंकर फण को और भी चौड़ा करो, जिस पर मैं उत्साह से नाचूं और गाऊं। मेरे चरणों के नीचे तुम्हारा विनाशकारी विष लहराए और मैं उस पर मोहक बांसुरी बजाऊं। यह बांसुरी सब जगह बजती है, यह प्रलय और सृजन दोनों ही कालों में बजती है। जब सृष्टि प्राणियों का प्रलय होता है और वे महाशांति अर्थात काल के सागर में जाते हैं, तब भी यह बांसुरी बजता है। योगी अपने समाधिस्थ अवस्था में भी इस ध्वनि को सुनते हैं। हे शेषनाग, तुम्हारे शांत समुद्र को मैं आंदोलित कर दूंगा। यह बांसुरी अमर वट वृक्ष पर बजी थी, जिसकी ध्वनि से आसमान भी मस्त हो गया था। इसी बांसुरी के राग ने ब्रह्म को अवतीर्ण किया और ब्रह्म से सृष्टि करवाई। इसी की चेतनामयी ध्वनि ने जल से ढकी हुई पृथ्वी को जल मुक्त किया था। इस सृष्टि में
बांसुरी का राग पूर्ण संगीत अब तक विकसित हो रहा है। इसी स्वर पर धरती भी टंगी हुई है। मैं उसी राग की तान पर धरती को पुनः झुलाना चाहता हूँ। इसी की ध्वनि के ताल पर ओस गिरते हैं, तारे झिलमिलाते हैं, आसमान में कजरी सजती है और सतरंगी इंद्रधनुष दृश्यमान होता है। बांसुरी के ध्वनि कण से ही सितारों की सृष्टि हुई है। जो ध्वनि कण नीचे रह गए उनसे कहीं फूल बने, कहीं आग बने और कहीं पावन गंगा का निर्माण हुआ। इस ध्वनि के अमृत को पीकर भला विष किसके लिए मैं छोड़ दूं? इस बांसुरी की मनोहरी ध्वनि ने माया को भी अदृढ़ कर दिया है। भ्रम के पर्दे को उठाकर सत्य मर्म को प्रकाशित किया है। प्रकृति के मादक चांदनी को सरकाया और विराट प्रकृति को भी स्पंदित किया। तुम्हारे विष सिक्त फन पर मैं आज ध्वनि का अमृत बरसाऊंगा। जब यह बांसुरी बजती है तो जंगल में अमृत समान जल के झरने फूट पड़ते हैं। जंगल में हरियाली थिरक उठती है, आसमान से पक्षी उतर आते हैं और चांद आसमान के समीप आने लगता है। इस ध्वनि के अमृत सागर में तेरा विष धोकर आज बहा दूंगा। इस बांसुरी ने अपनी ध्वनि से यमुना के तट पर रास रचाया और शमशान पर भयंकरता बिखेरी है। यह बांसुरी घोर अंधेरी रात में और खून से दीप्त सूर्य के उदीप्त होने पर भी बजी है। यमुना में मिले हुए तुम्हारे विष को अमृत बना दूंगा। तुम चाहे कितना भी विष बमन क्यों न करो, किंतु यह बांसुरी उसे शांत अमृतमय कर देगी। तुम इस ध्वनि के मर्म को क्या समझो? तुम तो स्वयं अपने विष से पागल हो, किंतु मैं विषधर की पीठ पर भी पुष्प बरसाने वाला हूँ। तू अपने विषमय सरिता से निकल तो तुझे फूल से सजाऊंगा। हे शंका के सांप, तुम मेरे काले शरीर को मत देख। तुम तो आँख से ही सुनते हो, इसलिए चक्षुसर्वा कहलाते हो। अतः हमारी बांसुरी के स्वर के मर्म को देख। जिसने तुझे विष दिया है उसी ने मुझे यह संगीत भी दिया है। तुम्हें उसने ईर्ष्या और मुझे परोपकार का वरदान दिया है। वरदान की इस विभूति पर मैं क्यों नहीं फूला समाऊं? हे विषधर, तू अडिग रह। लाख चेष्टा करके भी तू मेरी दृढ़ता में बाधा नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि मेरा आसन बहुत गंभीर है। तुम पर सवार यह कृष्ण देखने में छोटा है, किंतु किसी भी सांप से अधिक शक्तिशाली है। इस बांसुरी की ध्वनि में लोकोपकार का स्वर है और तुम्हारे फन पर मैं तीनों लोकों का बोझ लिए खड़ा हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें।